अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल दिलचस्प पॉइंट है। जैसे कि आपको पता है, पाकिस्तान में जैसे जैसे मौसम तब्दील हो रहा है तो सर्दी की शिद्दत में जो है ना इजाफा होता जा रहा है, जिसकी वजह से लोगों को नज़ला, खांसी, ज़ुकाम हो रहा है। तो इस चीज़ से कैसे बचना है, आज की इस वीडियो में आपको ये बताऊँगा कि एक छोटी सी ट्रिक आपने अप्लाई करनी है जो कि आप घर में कर सकते हैं, और वो आप जैसे ही अप्लाई करेंगे इंशाल्लाह आपका नज़ला, ज़ुकाम, खांसी ठीक हो जाएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल दिलचस्प पॉइंट को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। जैसे ही नवंबर के बाद दिसंबर का महीना करीब आता जा रहा है तो सर्दी में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। दिन में खुश्क और गर्म हवा, जबकि रात में खुश्क और ठंडी हवाएं चल रही हैं। ऐसे मौसम में हर कोई एलर्जी, बुखार, इन्फेक्शन और नज़ला, ज़ुकाम और खांसी की वजह से परेशान है। माहिरीन का मानना है कि सर्दियों में हमें भरपूर ग़िज़ायत भरी डाइट की ज़रूरत होती है, और ऐसे में आप अपनी रोज़ की डाइट में खजूर शामिल कर लें तो नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और इन्फेक्शन जैसे मसाइल से दूर रह सकते हैं। लेकिन खजूर को सादा या किसी पकवान में शामिल करके नहीं। ठंडे और खुश्क मौसम में अगर खजूर को दूध में पकाकर दूध के साथ इस्तेमाल किया जाए तो इसकी अफादियत में मज़ीद इजाफा हो जाता है। खजूर में मौजूद ग़िज़ायत, खजूर में विटामिन सी, B1, B2, B3, B5 और A1 जैसे विटामिन मौजूद होते हैं। खजूर में मौजूद विटामिन सी हमारे जिस्म को नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, वायरल और इन्फेक्शन जैसे मसाइल से दूर रखने में मदद करता है, जबकि इसमें मौजूद दीगर ग़िज़ाई अज्जा हमारी क़ुव्वत मदाफ़त में इजाफा करते हैं। खजूर और दूध इस्तेमाल करने के हैरत अंगेज़ फ़ायदे मैं बताता चलूँ आपको कि खुश्क और सर्द मौसम में रोज़ाना रात सोते वक्त या सुबह निहार में अगर दूध में 2 से 4 खजूर पकाकर रोज़ाना गर्म गर्म पिया जाए तो इससे जिस्म ठंड से महफूज रहता है। बुखार, गले में दर्द, खांसी हो या नज़ला, ज़ुकाम, खजूर का दूध ऐसी बीमारियों से निजात का सबसे बड़ा हल भी साबित हो सकता है, क्योंकि इसमें विटामिन के साथ फाइबर भी वाफर मिकदार में मौजूद होता है। खजूर का दूध आम तौर पर बस दूध में 2 से 4 अदद खजूर पका कर तैयार कर लिया जाता है, लेकिन अगर हमारे बताए हुए तरीके से खजूर का दूध बना कर पिया जाए तो ये सेहत के लिए भरपूर फ़ायदेमंद साबित होगा। बनाने का तरीका ये है कि पहले आप इसके लिए जो चीज़ें दरकार हैं वो सुन लें। दूध 2 कप, खजूर कटे हुए आधा कप, बादाम 1.5 खाने का चम्मच, दालचीनी पाउडर आधा चाय का चम्मच और चीनी हस्ब ज़ायक़ा। तरकीब यह है कि खजूर को 40 मिनट के लिए आधा कप दूध में रखें, फिर इन खजूर और दूध को ब्लेंडर में डालें, साथ बादाम भी शामिल करें। अब उसे ब्लेंड करें, अच्छी तरह पीस लेने के बाद उसे रख दें। एक पतीली में रखा हुआ दूध उबालें, जिसके बाद इसमें ब्लेंड किया हुआ खजूर वाला पेस्ट शामिल करें। अब इसमें दालचीनी पाउडर और चीनी डालकर 5 मिनट तक अच्छी तरह पकाएं। अब गर्मा गर्म पी लें। खजूर के दूध को गर्म गर्म पीने से खांसी और नज़ला, ज़ुकाम में वाजिब फ़र्क महसूस होगा। ये ट्रिक है, ये आसान सी ट्रिक है जो आप अप्लाई करेंगे तो इंशाल्लाह आपका नज़ला, ज़ुकाम, खांसी दूर हो जाएगा। आई होप सो कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।